अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है नबील और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रो हब। डियर व्यूवर्स, आज की इस वीडियो में हम जिस प्रोडक्ट का रिव्यू करेंगे वो आपको नज़र आ रहे हैं हायर के रेफ्रिजरेटर्स। इसमें हम डिफरेंट मॉडल को डिस्कस करेंगे। ये आपके सामने जो नज़र आ रहा है ये हायर का HRF 346 मॉडल है। इसकी 10 साल की वारंटी आपको नज़र आ रही है। स्मार्ट सेविंग, स्मार्ट कूलिंग के फंक्शन के साथ है। ये इन्वर्टर टेक्नोलॉजी के अंदर है और इसके अंदर स्मार्ट इन्वर्टर का ऑप्शन मौजूद है कि अगर आपको कोई बहुत ज़्यादा कूलिंग नहीं चाहिए तो आप स्मार्ट इन्वर्टर का इसमें फ़ंक्शन ऑन करते हैं और आपका जो एनर्जी है वो सेविंग होना शुरू हो जाती है। ये रेफ्रिजरेटर, ये फ्रिज जो है ऑटोमेटिकली इन्वर्टर की तरह का बिहेव करना शुरू कर देती है। ये आपको डिफरेंट इसके साइज़ नज़र आ रहे हैं, आप इसको देख सकते हैं। इसके अंदर सुपर कूलिंग का भी ऑप्शन मौजूद है और इसके अंदर जो इसके अगर स्पेसिफिकेशन की बात करें तो ये इन्वर्टर टेक्नोलॉजी है, जैसे मैंने आपको पहले बताया। इसमें डबल ऑप्शन है स्मार्ट इन्वर्टर का और रेगुलर का। इसके बाद अगर इसके वोल्टेज की बात करें तो 105 वोल्टेज से 260 वोल्टेज तक काम करती है। ये आपको इसका वारंटी कार्ड नज़र आ रहा है। यानी मिनिमम अगर ये आपकी इलेक्ट्रिसिटी 105 वोल्टेज तक भी चली जाए तब भी ये ऑन रहती है, चलती रहती है, अपने बिल्कुल सही वर्किंग करती रहती है। और बाज़ दफ़ा वोल्टेज ज़्यादा हो जाती है किसी इलाके में तो 260 वोल्टेज तक भी अगर आपका इलेक्ट्रिसिटी का लोड चला जाए तब भी ये सही तरह से वर्किंग करती रहती है। इसमें 2 कलर हमारे पास मौजूद हैं और 2 ही कलर कंपनी की तरफ से आते हैं। इसमें रेड कलर है और ग्रीन कलर है। ये आज जो आप देख रहे हैं ये ग्रीन कलर में बहुत खूबसूरत डिज़ाइन है। इसके अंदर जो गैस होती है वो आपको पता है कि 2 तरह की गैस होती है, R600A और R610A। इसके अंदर R600 गैस है, R600A। ये आप देख सकते हैं। अगेन 10 साल की कंप्रेसर की वारंटी है, 3 साल की इसकी इलेक्ट्रिकल पार्ट्स की गारंटी है। टर्बो कूलिंग के साथ है। अगर आपको क्विक कूलिंग चाहिए तो इसमें टर्बो फ़ैन टेक्नोलॉजी का ऑप्शन मौजूद है, उसको आप ऑन करके तो आप इसकी जल्दी क्विक कूलिंग कर सकते हैं। और ये आपको इसका साइज़ नज़र आ रहा है ऊपर वाले फ्लोर का, ऊपर वाले रूम का आप इसका साइज़ देख सकते हैं। काफ़ी खुली साइज़ की ये फ्रिज है। और नीचे वाला आप देख सकते हैं, ये भी काफ़ी ओपन और काफ़ी सारी इसमें शेल्फ्स मौजूद हैं मुख्तलिफ़ चीज़ों रखने के लिए। अगर इसके प्राइस की बात करें तो ये मार्केट के अंदर आपको 1 लाख के करीब कॉस्ट करती है और अगर आप हमसे बाय करते हैं तो इसमें हम आपको तकरीबन 8 से 10 हज़ार रुपये का मार्जिन दे सकते हैं। तकरीबन आपको 92,000 की कॉस्ट करेगी। मज़ीद इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को लाजमी क्लिक कर लें ताकि आपको इलेक्ट्रॉनिक्स के रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए हो, आप कोई प्रोडक्ट बाय करना चाह रहे हों तो एक दफ़ा हमसे ज़रूर रब्ता करें। आपको डिस्काउंटेड प्राइसेस में चीज़ें लेके देंगे। जहेज़ का सामान बनाना हो या और कोई बाइंग करनी हो घर के रेगुलर इस्तेमाल के लिए तो आपको ये हम लोग डिस्काउंटेड प्राइस के ऊपर इलेक्ट्रॉनिक्स की चीज़ें हमसे मिल सकती हैं। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।